गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, वेलकम वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टू डेज लेसन। आई एम गोइंग टू टीच यू दैट इज फॉर क्लास 10 चैप्टर 3 एक्सरसाइज 3.6 क्वेश्चन नंबर 2-1 सॉरी क्वेश्चन नंबर 2-2 See, in class 10 question number 2 में जो दिया हुआ है that is given two women and five men can together finish an embroidery work in 4 days while three women and six men can finish it in 3 days. Find the time taken by one woman alone to finish the work and also that taken by one man alone. यानि कि two women and five men एक साथ में एक work 4 दिन में ख़त्म कर सकते हैं, जहाँ पे अगर 3 women और 6 men होते वही वर्क दोनों मिलकर 3 दिन में ख़त्म कर सकते थे। अब आपको निकलना है, फाइंड द टाइम टेकन बाय वन वोमेन अलोन टू फिनिश द वर्क एंड ऑल्सो दैट टेकन बाय वन मैन अलोन, मीन्स एक वोमेन होते तो वो वर्क को कितना दिन में फिनिश करते, और अगर एक मैन होता तो कितना दिन में फिनिश करते। चलिए लेट अस सॉल्व। स्लाइड नंबर 3 सॉल्यूशन फर्स्ट पेज। लेट वन वोमेन डज द वर्क इन एक्स डे एंड वन मैन डज द वर्क इन वाई डे, यानी कि जो उत्तर में मांगता है उसी को लेट करना पड़ता है। तो एक्स डे में एक पार्ट कर सकते थे, तो एक दिन में 1/x, तो ऐसे टू मैन एक डे में कितना करते, ज़्यादा ही करते, 2 × 1/x इक्वल टू 2/x। सेम वे फाइव मैन डज द वर्क वन डे इक्वल टू 5/y, क्योंकि एक मैन वाई डे में एक पार्ट करते हैं, तो एक मैन एक दिन में कम करेंगे 1/y और 5 दिन में ज़्यादा करेंगे 5/y। सो बाय द फर्स्ट कंडीशन 2/x प्लस 5/y इक्वल टू 1/4, क्योंकि 4 दिन में एक पार्ट, एक दिन में 1/4 पार्ट। सो बाय फर्स्ट कंडीशन 2/x प्लस 5/y इक्वल टू 1/4 और 8u प्लस 20v इक्वल टू 1 आफ्टर कैलकुलेशन, क्योंकि आफ्टर कैलकुलेशन जो मिलता है हमको वो होता है 8/x प्लस 20y इक्वल टू 1। यहाँ पे लीनियर इक्वेशन में हम लोग इसको ट्रांसफ़र करेंगे, 1/x को u पकड़ेंगे, 1/y को v पकड़ेंगे, सो इट बिकम्स 8u प्लस 20v। सेकेंड केस में दे हैव टोल्ड अबाउट 3 वोमेन एंड 6 मैन। इन द सेम वे 3 वोमेन डज वर्क इन 1 डे इक्वल टू 3/x एंड 6 मैन डज वर्क इन 1 डे इक्वल टू 6/y। ऑल्सो इन 3 डेज दे कैन डू द वर्क 1/3 पार्ट। सो बाय कंडीशन this 3/x plus 6/y equal to 1/3 or 9/x plus 18/y equal to 1. Here also I can get 1/x equal to u, it was we have let it
1 by x equal to u and 1 by y equal to v already we had. So here the equation becomes 9u plus 18v equal to 1. Put the equation number 2. Now equation 1 is multiplied by 9 and equation 2 is multiplied by 8. We get 72u plus 180v equal to 9 and 72u plus 144v equal to 8. After calculation, by subtraction and by eliminating u, we are getting 36v equal to 1 or 1 by x equal to 1 by 36 equal to 1 by 36 or y equal to 36. Put v equal to 1 by 36 in equation number 2, we get 9u plus 18x into 1 by 36. Okay, 9u plus 18 into 1 by 36 equal to 1, or 9u equal to 1 minus 1 by 2 equal to 1 by 2, or 9u equal to 1 by 2, or u equal to 1 by 18. So we have got u equal to 1 by 18, u equal to 1 by x. Put 1 by x in place of u, so you will get 1 by x equal to 1 by 18 or x equal to 18. So one woman can do alone in 18 days and one man can do this work alone in 36 days. This is the answer. And it was the question from question number 1, first itself. Solve 10 by x plus y plus 2 by x minus y equal to 4 and 15 by x plus y minus 5 by x minus y equal to minus 2. First equation is 5 by x plus y plus 1 by x plus y equal to 2 or 5u plus v equal to 2. We have let 1 by x plus y equal to u and 1 by x minus y equal to v and put this equation as a equation number 1. Again from we have got equation number 2, 15u minus 5b equal to minus 2. Now multiply equation 1 into 5, then 25u plus 5b equal to 10, 15u minus 5b equal to 10, plus 5b minus 5b. It will be eliminated after adding this equation 1 and 2. We get u equal to 1 by 5 or 1 by x plus y in place of u, because we had let u equal to 1 by x plus y. So here we can get x plus y equal to 5. In the same way, after calculation from the equation number 2, we can get x minus y equal to 1. So x plus y equal to 5, put this equation as number 3, and x minus y equal to 1, put this equation as equation number 4. Again you add equation number 3 and 4, then y will be eliminated and 2x equal to 6 or x equal to 3. Put this x equal to 3 in equation 1, we get 3 plus y equal to 5 or y equal to 2. So x equal to 3 and y equal to 2. This is the answer. Now come to question number 2. Ruhi travels 300 km to her home partly by train and partly by bus. She takes hours if she travels 60 km by train and remaining by bus. If she travels 100 km by train and the remaining by bus, she takes 10 minutes longer.
फाइंड द स्पीड ऑफ द ट्रेन एंड बस सेपरेटली. सी क्वेश्चन में बोला है रूही एक जगह से उसका घर से एक जगह ट्रैवल कर सकता है जो 300 किलोमीटर डिस्टेंस है और 4 घंटा में लगता है यदि वो 60 किलोमीटर ट्रेन से जाता है और रिमेनिंग बस से जाता है. अगर वही डिस्टेंस अगर एक्स को 100 किलोमीटर ट्रेन से जाता है रिमेनिंग बस से जाता है तो उसको 10 मिनट और ज़्यादा लगता है. इसमें आपको स्पीड ऑफ द ट्रेन और स्पीड ऑफ द बस निकालना है अलग अलग से. ये इट इज़ वेरी इजी, ये बहुत इजी है दोस्तों. माय डियर स्टूडेंट्स सी दिस स्लाइड. मैंने आपको बोला है जो क्वेश्चन में आंसर मांगता है उसी को हम लोग को पकड़ना पड़ता है. लेट ट्रेन स्पीड इक्वल टू एक्स किलोमीटर पर आवर एंड स्पीड ऑफ बस इक्वल टू वाई किलोमीटर पर आवर. फर्स्ट केस टोटल डिस्टेंस 300. आउट ऑफ 300 ही इज गोइंग रूही इज गोइंग बाई ट्रेन 60 किलोमीटर. सो स्पीड इक्वल टू 60 बाई एक्स. बस से जाती है सी इज गोइंग बाई बस. 300 माइनस 60 इक्वल टू 240. सो स्पीड बिकम्स 240 बाई वाई. सो फर्स्ट बाई फर्स्ट कंडीशन 60 बाई एक्स प्लस 240 बाई वाई इक्वल टू 4. आफ्टर कैलकुलेशन वी आर गेटिंग 15 बाई एक्स प्लस 60 बाई वाई इक्वल टू 1. लेट 1 बाई एक्स इक्वल टू यू एंड 1 बाई वाई इक्वल टू वी. इन दिस केस दिस इक्वेशन 15 यू प्लस 60 वी इक्वल टू 1 पुट इट एज इक्वेशन नंबर 1. सेकेंड केस ही इज गोइंग सी इज गोइंग 100 किलोमीटर बाई ट्रेन एंड 300 माइनस 100 इक्वल टू 200 किलोमीटर सी इज गोइंग बाई बस एंड टेकिंग 10 मिनट्स मोर. सो 4 आवर प्लस 10 मिनट्स इक्वल टू 4 प्लस 10 बाई 60 इक्वल टू 4 प्लस 1 बाई 6 इक्वल टू 25 बाई 6 आवर्स. इन दिस सेकेंड कंडीशन 100 बाई एक्स प्लस 200 बाई वाई इक्वल टू 25 बाई 6. क्योंकि पहले आपको स्पीड निकालना पड़ता है. ट्रेन से जो 100 किलोमीटर जा रहा है 100 किलोमीटर जा रहा है उसका स्पीड होगा 100 बाई एक्स और 200 किलोमीटर बस से जाता है उसका स्पीड होगा 200 बाई एक्स ए सॉरी 200 बाई वाई. सो दोनों का जोड़ने से वो कितना आवर लेता है 25 बाई 6 यानी कि 25 बाई 6. सो दिस इक्वेशन बिकम्स 100 बाई एक्स प्लस 200 बाई वाई इक्वल टू 25 बाई 6 और 4 बाई एक्स प्लस 8 बाई वाई इक्वल टू 1 बाई 6. क्योंकि वाई बिकॉज यू आर डूइंग दिस फ्रैक्शन इन सिंपलेस्ट फॉर्म एंड यू आर टेकिंग कॉमन फ्रॉम बोथ साइड ऑफ द इक्वेशन 25. सो इट बिकम्स 4 बाई एक्स प्लस 8 बाई वाई इक्वल टू 1 बाई 6 और 4 यू प्लस 8 वी इक्वल टू 1 बाई 6 और 24 यू प्लस 48 वी इक्वल टू 1. दिस इज इक्वेशन नंबर 2. नाउ इक्वेशन नंबर 1 नाउ इक्वेशन नंबर 1 को मल्टीप्लाई कीजिए 8 से और इक्वेशन नंबर 2 को मल्टीप्लाई कीजिए 5 से. देन वी हैव गॉट 120 यू प्लस 480 वी इक्वल टू 8. अगेन 120 यू प्लस 240 वी इक्वल टू 5. नाउ सबट्रैक्ट इट दैट मीन्स यू विल बी एलिमिनेटेड एंड विल बी गेटिंग आफ्टर कैलकुलेशन v इक्वल टू 1 बाई 80 और 1 बाई वाई इक्वल टू 1 बाई 80 और वाई इक्वल टू 80. v इक्वल टू 1 बाई 80 और 1 बाई वाई लिखा है क्यों? बिकॉज अर्लियर हम लोग लेट किया था v इक्वल टू 1 बाई वाई.
वो भी का वैल्यू यहाँ पुट कर दिया है, यानी कि 1/y = 1/80 और y = 80। नाउ सी द नेक्स्ट स्लाइड, v = 1/80, पुट दिस वैल्यू इन इक्वेशन 1, देन आफ्टर कैलकुलेशन वी आर गेटिंग 15u = 1 - 3/4 = 1/4 और u = 1/60। यहाँ पे u का वैल्यू है 1/x, सो 1/x = 1/60 और x = 60। सो स्पीड ऑफ द ट्रेन = 60 km/h एंड बस स्पीड = 80 km/h। दिस इज द आंसर। नमस्कार स्टूडेंट्स, सी द नेक्स्ट स्लाइड फॉर द नेक्स्ट 3.7 एक्सरसाइज। थैंक यू वेरी मच।